अस्सलाम वालेकुम। माशाल्लाह अंबर सरी बीतल वाइट आइज़ में 9 मादियाँ एक नार, सॉरी 10 मादियाँ एक नार, सब वाइट आई में और मुंह से 2 दांत। माशाल्लाह बहुत ही प्यारी चीज़ है, जिस भाई को चाहिए रब्ता कर सकता है। 10 मादियाँ एक नार, फुल एक्टिव है जानवर। माशाल्लाह ए वाला नार है। 10 मादियाँ एक नार, जिस भाई को चाहिए रब्ता कर सकता है। माशाल्लाह माशाल्लाह ये देख सकते हैं, बहुत ही प्यारी चीज़ है और सब की सब 2 दांत हैगी। जिस भाई को चाहिए रब्ता कर सकता है। क्रॉस उन्होंने बिल्कुल काबिल हैगी। माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत ही प्यारी चीज़ है। माशाल्लाह बहुत ही प्यारी चीज़ है, ये देख सकते हैं। 10 मादियाँ एक नार, जिस भाई को चाहिए रब्ता कर सकता है। माशाल्लाह और फुल एक्टिव है, ये देख सकते हैं। माशाल्लाह ये देख सकते हैं। 10 मादियाँ एक नार, जिस भाई को चाहिए रब्ता कर सकते हैं। बहुत ही प्यारी चीज़ है। माशाल्लाह माशाल्लाह ये देख सकते हैं, बहुत ही प्यारी लाट है कि जिस भाई को चाहिए रब्ता कर सकता है। 10 मादियाँ एक नार, माशाल्लाह बहुत ही प्यारी चीज़ें हैगी, फुल एक्टिव हैगी। जिस भाई को चाहिए रब्ता कर सकता है। ये देख सकते हैं 10 मादियाँ एक नार, माशाल्लाह बहुत ही प्यारी चीज़ें हैगी। माशाल्लाह फुल एक्टिव।